वर्ड मेनिंग प्राक्टेस साबुन को इंग्लिश में कहते हैं sop, सलाइ, सलाइ को इंग्लिश में कहते हैं knitting needle, साबुन दानी, साबुन दानी को इंग्लिश में कहते हैं soap case, शिंगारदान, शिंगारदान को इंग्लिश में कहते हैं कैस्केट, सुई, सुई को इंग्लिश में कहते हैं निडल, हुकका, हुकका को इंग्लिश में कहते हैं हबल बबल, हबल बबल, अंगूठी, अंगूठी को इंग्लिश में कहते हैं रिंग, कड़ा, कड़े को इंग्लिश में कहते हैं, ब्रैसलेट, कड़ी, कड़ी को इंग्लिश में कहते हैं, चेन, कर्ण फूल, कर्ण फूल को इंग्लिश में कहते हैं, टॉप्स, चान्दी, चान्दी को इंग्लिश में कहते हैं, सिल्वर, चीम्टी को इंग्लिश में कहते हैं क्लिप काटा काटे को इंग्लिश में कहते हैं थौन गुठली को इंग्लिश में कहते हैं स्टोन छाल को इंग्लिश में कहते हैं बार्क गोंद को इंग्लिश में कहते हैं गम जड़ को इंगलिश में कहते है रूट पत्ती को इंगलिश में कहते है लीफ फूल को इंगलिश में कहते है फ्लावर बरगद को इंगलिश में कहते है बैनियन बीज को इंगलिश में कहते है सीड seed, barns barns को इंग्लिश में कहते हैं bamboo verse, rank 산crote, coconut चेस्टनट, अनानास, अनानास को इंगलिश में कहते हैं पाइनैपल, अंगूर, अंगूर को इंगलिश में कहते हैं ग्रेप, अनाथाल्य, अनाथाल्य को इंगलिश में कहते हैं और्फनेज, अस्पताल, अस्पताल को इंगलिश में कहते हैं होस्पिटल, आंगन, आंगन को को इंग्लिश में कहते हैं, कोर्ट यार्ड, कार खाना, कार खाने को इंग्लिश में कहते हैं, फैक्ट्री, किला, किले को इंग्लिश में कहते हैं, फोर्ट, फोर्ट, गलियारा, गलियारे को इंग्लिश में कहते हैं, गैलरी, गैलरी, गिर्जा घर, गिर्जा घर को इंग्लि को इंग्लिश में कहते है डोम चिडिया घर को इंग्लिश में कहते है जू चोखट को इंग्लिश में कहते है डोर फ्रेम चपपर को इंग्लिश में कहते है शेड जंगला जंगले को इंग्लिश में कहते है रेलिंग जाली जाली को इंगलिश में कहते हैं लैटिस जोपड़ी जोपड़ी को इंगलिश में कहते हैं कोटेज परनाला परनाला को इंगलिश में कहते हैं गटर दही दही को इंगलिश में कहते हैं कर्ड दाल दाल को इंगलिश में कहते हैं पल्स दूद दूद को इंगलिश में कहते है मिल्क पनीर पनीर को इंगलिश में कहते है चीज बर्फ बर्फ को इंगलिश में कहते है आइस मक्खन मक्खन को इंगलिश में कहते है बटर मटर मटर को इंगलिश में कहते है पी मलाई मलाई को इंगलिश में कहते हैं क्रीम मास मास को इंगलिश में कहते हैं मीट मिठाई मिठाई को इंगलिश में कहते हैं स्वीट मुर्मुरा मुर्मुरे को इंगलिश में कहते हैं पफड राइस सर्सों सर्सों को इंगलिश में कहते हैं मस्टर्ड मस्टर्ड शर्बत शर्बत को इंग्लिश में कहते हैं सिरप शराब शराब को इंग्लिश में कहते हैं वाइन शहद शहद को इंग्लिश में कहते हैं हनी सिरका सिरके को इंग्लिश में कहते हैं वैनेगर सूजी सूजी को इंग्लिश में कहते हैं सैमोलीना अदरक अदरक को इंग्लिश में कहते हैं जिंजर कपूर कपूर को इंग्लिश में कहते हैं कैमफर इलाइची को इंग्लिश में कहते हैं कार्डमम काली मिर्च काली मिर्च को इंग्लिश में कहते हैं Black Pepper केसर को इंग्लिश में कहते हैं Saffron खमीर को इंग्लिश में कहते हैं East चंदन को इंग्लिश में कहते हैं Sandal जाइफल को इंग्लिश में कहते हैं Nutmeg जीरा को इंग्लिश में कहते हैं Cumin Seed क्यूमन, सीड, लॉंग, लॉंग को इंगलिश में कहते हैं क्लो, खडिया, खडिया को इंगलिश में कहते हैं चौक, तामबा, तामबे को इंगलिश में कहते हैं कौपर, कौपर, लोहा, लोहे को इंगलिश में कहते हैं आईरन, अमरूद, अमरूद को इंगलिश में कहते हैं ग्वावा, इमली, इमली को इंगलिश में कहते हैं टैमरिंड, चूडी, चूडी को इंगलिश में कहते हैं बैंगल, जवारात, जवारात को इंगलिश में कहते हैं ज्वैलरी, ज्वैलरी, तमगा, तमगे को इंगलिश में कहते हैं मैडल, मैडल, नत, नत को इंगलिश में कह क्यاحorse government by उसों नामेट को दिव BIG को दिव इंक़ते हैं क्याट कि पैजे Pokemon 3 को इंग्लिस में खहते हैं आंक्लेट पाजुनद कि उसलों पाजूबDAY l इसमनेट डाइमन्टर सोग्राजवि पाजुट आंकलेट הायर को इंकलिश में जहते हैं आमड़वनाद गंटी, गंटी को इंगलिश में कहते हैं बैल, गिटार, गिटार को इंगलिश में कहते हैं गिटार, धोल, धोल को इंगलिश में कहते हैं ड्रम, धोलक, धोलक को इंगलिश में कहते हैं टॉम टॉम, बासुरी, बासुरी को इंगलिश में कहते हैं फ्ल्यूट, सितार सितार को इंगलिश में कहते हैं सितार सितार सीटी सीटी को इंगलिश में कहते हैं विसल अचार अचार को इंगलिश में कहते हैं पिकल अनाज अनाज को इंगलिश में कहते हैं ग्रेन आटा आटे को इंगलिश में कहते हैं फ्लार इलाइची दाना, इलाइची दाने को इंगलिश में कहते हैं कॉमफिट गेहूं, गेहूं को इंगलिश में कहते हैं वीट चटनी, चटनी को इंगलिश में कहते हैं सॉस चना, चने को इंगलिश में कहते हैं ग्राम रोटी, रोटी को इंगलिश में कहते है चपाती चावल, चावल को इंगलिश में कहते है राइस चाए, चाए को इंगलिश में कहते है टी चीनी, चीनी को इंगलिश में कहते है शुगर तिल, तिल को इंगलिश में कहते है सेसमे सेसमे, तेल, तेल को इंगलिश में कहते हैं ओईल, ओईल, दलिया, दलिया को इंगलिश में कहते हैं ग्रूवल, ग्रूवल पेल, झाल, दलिया, दुर पङ्द रख, लग्री सेख